जम्मू के कठुआ स्टेशन से लगभग पंजाब तक 84 किलोमीटर तक एक ट्रेन बिना ड्राइवर के चलती है। ड्राइवर ने बताया कि जब वो नाश्ता करने के लिए उतरा तो वो हैंड ब्रेक लगाना भूल गया था, जिसकी वजह से वो ट्रेन लगभग 84 किलोमीटर तक बिना ड्राइवर के उतरी। आशंका ये जताई गई कि उस ट्रैक पर कोई भी ट्रेन नहीं आई, जिसकी वजह से कोई बड़ा खतरा नहीं हुआ। नहीं तो ये कितना बड़ा नुकसान हो सकता था हम सब सोच सकते हैं। किस तरीके से पिछले दिनों में बालासोर में घटना हुई जिसने दिल दहला दिया। इस घटना की कड़ी तरीके से जांच होनी चाहिए। क्यों ऐसी घटनाएं बार बार हो रही हैं, ट्रेन हादसे बार बार हो रहे हैं? कहीं इसके पीछे कर्मचारियों की कमी तो नहीं है जिसको सरकार छुपाना चाहती है? आपकी क्या राय है इसके ऊपर कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।